क्या इस बारिश के मौसम में आप भी पचमढ़ी जाने का प्लान कर रहे हो? तो आपको मैं कुछ जगह बताती हूँ जो कि पचमढ़ी की बहुत सुंदर जगह है। सबसे पहले आप जाना धूपगढ़, क्योंकि धूपगढ़ पचमढ़ी की बहुत सुंदर जगह है। धूपगढ़ में आकर आप बादलों के बीच में आ जाते हो और यहाँ के सनसेट पॉइंट की तो बात ही अलग है, लेकिन आज तो सनसेट हुआ ही नहीं। उसके बाद जाना आप बी फॉल। बी फॉल में बहुत लंबी ट्रैकिंग है और आपको बहुत मजा आएगा। और जैसे ही यहाँ पर आप वाटरफॉल के पास आओगे तो भाई साहब चारों तरफ का क्या नजारा है, और पानी भी एकदम शीशे जैसा है। अगले दिन आप चले जाना रम्य कुंड। रम्य कुंड मेरी फेवरेट जगह है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही शांति है। यहाँ पर आपको ज्यादा क्राउड नहीं मिलेगा और यहाँ की मछलियाँ जो है वो आपका फिश स्पा भी कर देगी। ये जगह देखकर आपको द जंगल बुक की याद आ जाएगी। अगले दिन आप चले जाना महादेव मंदिर। महादेव मंदिर बहुत ही ज्यादा फेमस मंदिर है पचमढ़ी का। वैसे एक और मंदिर है जटाशंकर, जो कि मैं इस बार नहीं जा पाई, मैं पिछली बार गई थी। तो